हेलो दोस्तों, ये 2015 निसान वेरासा नोट एसवी गाड़ी है। एसवी वेरासा नोट, इसका प्रॉब्लम था कि ये स्टार्ट नहीं हो रहा था। इसके जो रिले है उसके अंदर कंप्यूटर इसको ऑन नहीं कर रहा था, तो हमने इसको चेंज किया। मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ इसका रिले का लोकेशन। ये ECM में ये रिले चेंज किया। ये इग्निशियम ड्राइवर और इंजेक्टर का आईसी है, और फिर बम्प ऑन करने का, ये फिर बम्प ऑन करने का आईसी है। तो फिर बम्प ऑन नहीं हो रहा था, तो इसको मैंने चेंज किया। इसी का नंबर बताऊंगा। तो मैंने इसमें यूज वन लगाया, इस बोर्ड से निकाला। बाकी फर्क है, लेकिन ये आईसी का नंबर सेम था। ये इंजेक्टर, फ्यूल पंप रिले, ये सब को कंट्रोल करते हैं। फ्यूल पंप रिले भी इसमें है। APIC क्या नंबर है? APIC D06, APIC D06। तो ये सेम नंबर का मैंने दूसरा लगाया। ये थ्रोटल कंट्रोल मोटर का है ये, और ये जो है पावर आईसी है जिसके साथ ये लगे होते हैं बड़ी कैपेसिटर। तो ये पावर का आईसी है। ये MCU है। अभी इसको जो हमने चेंज किया, यहाँ से आईसी निकाला। ये इंजेक्टर, इग्निशियम कॉइल और फ्यूल पंप, ये सब को कंट्रोल करता है। तो बिल्कुल अभी बिल्कुल बम्बाट हो गया। पहले स्टार्ट नहीं हो रहा था।